Very good morning to all of you. This is Abhilasha Nadar, your political science teacher. So class, today we all are going to start our new chapter of your political science book, chapter number 6, judiciary. So basically, what do you mean by judiciary? Anybody? Judiciary. A government, a form of government which gives us justice. Okay. Independent judiciary. Okay, we will talk about it, independent judiciary. So this is one of the most important organ of the government, and it is considered as guardian of the constitution because it protects the rights of the individual. It protects, it safeguards the constitution. It protects the laws. It protects the laws. That's why it is considered as guardian of the constitution. Okay. So now, if we move further, in this judiciary, it is the system of courts that interprets and applies the law in the name of the state. So it is the system of courts that interpret and applies the laws in the name of the state. Judiciary का जो सबसे important role या one of the most important function है वो क्या है? वो laws को interpret कर सकती है. ये final interpreter माना जाता है. Parliament में अगर कोई भी law बन रहा है, तो उसका जो final interpreter है वो कौन माना जाता है? उसे वो judiciary माना जाता है. क्योंकि parliament में कोई भी law बन गया, ठीक है, judiciary क्या करती है? उसे review करती है कि वो according to the laws है कि नहीं है, ठीक है, according to the constitution है कि नहीं है. अगर नहीं होता है या उसमें कोई changes की requirement होती है तो वो order देती है parliament को कि उस order के according, constitution के according आप उसको क्या कीजिए, change कीजिए. Okay, so and one more important function की resolve disputes, आपके जितने भी disputes है center citizens के बीच में, states के बीच में, state या government, central government या state government के बीच में, इन सब को judiciary क्या करती है? उन सब के resolution को क्या करती है? उन सब के disputes को resolve करती है, solve करती है. Okay, so now what is the significance of judiciary? It act as a arbitrators in disputes between individuals or private parties. Arbitrators मतलब क्या होता है? जो बोलते हैं ना अपनी मनमानी चलाने वाले, ठीक है, arbitrators उनको बोलते हैं. जो final decision making है, जो judgment दी जाती है, वो judiciary के through दी जाती है. कि अगर कोई भी individuals है, for example two brothers उनके बीच में property dispute हो गया, या divorce का case हो गया, ठीक है, या normally land disputes हो गए, rental disputes हो गए, ये सारे disputes जो हैं वो कौन solve करते हैं? Judiciary solve करती है. कोई private party के बीच में कोई problem हो सकती है, तो companies के बीच में कोई problem हो सकती है, तो उसमें ऐसे arbitrator क्या करती है? वो disputes को solve करती है, disputes को resolve करती है. Second is it played an important role in interpreting and protecting the constitution. इंटरप्रेट करना, आई ऑलरेडी टोल्ड यू अबाउट दिस कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को प्रोटेक्ट करके रखती है. फाइनल इंटरप्रेटर माना जाता है इसे. कोई भी प्रॉब्लम्स हैं, कोई लॉ में अगर लॉ में कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग नहीं है तो उसे अबॉलिश, स्ट्राइक डाउन करने की जो पावर होती है किसके पास होती है? वो जुडिशरी के पास होती है. स्ट्राइक डाउन मीन्स अबॉलिश करना, बैन करना, ठीक है. Next is protecting our rights. One of the most important function of judiciary. It protects the rights of the individuals or citizens. Fundamental rights to protect karti hai. We can directly approach to the judiciary if any of our fundamental right, our human right got violated. Okay, so this these are the three most important functions you can say of judiciary. It is already it is mentioned in page number 124 of your book. Three, agar pucha jayegi ki important aapke functions ya significance kya hai, to aap bata sakte ho. Arbitrators in disputes between individuals or private properties played an important role in protecting our constitution.
and third one is protecting our rights or fundamental rights. Okay, so basically in this chapter we all are going to study about the independence of judiciary. Why it is necessary to have an independent judiciary? Kyun zaruri hai independent judiciary? ठीक है. Secondly, interpreting the constitution. How judiciary interpret the constitution? इसके बारे में भी thoroughly हम इस chapter में read करेंगे. क्या process है, क्या step है. Next step, protecting our rights. How it protects our rights, fundamental rights. और कुछ examples और case studies के through हम इस point को समझेंगे, protecting our rights. After that, relation between judiciary and parliament. Two of the most important three organs are there, right? So, जो judiciary और parliament है, उसका क्या role है, क्या relationship है? इस chapter में last topic आपका वो है, उस चीज को हम discuss करने वाले हैं. Okay? So now your very first topic is why do we need an independent judiciary? First of all, what do you mean by the term independent judiciary? क्या होता है independent judiciary? किसी के अंडर में नहीं है. They can give free judgments. Independence का मतलब क्या होता है? Liberate, freedom. ठीक है, कि free है independent judiciary. हमारा जो judiciary system है, justice का, courts का जो system है, वो इंडिपेंडेंट है, फ्री है, किसी के पावर में आके, सॉरी, किसी के अंदर पार्शियल होके वो है, वैसे फेवर में आके कोई भी डिसीजंस नहीं देती है. सो सपोज इमेजिन अ सिचुएशन जहाँ पे एक पॉलिटिशियन है एंड वो एनक्रोज अ लैंड बिलोंगिंग टू योर्स. एक लैंड जो आपको आपसे बिलोंग करती है, आपकी लैंड है, उसने एनक्रोच कर लिया, मतलब टुक ओवर कर लिया है. ठीक है, इमेजिन करो. और उस पॉलिटिशियन के पास ये भी पावर है कि वो कहाँ जा सकता है, वो उसके पास जज को डिसमिस करने का प्लस जज को क्या है, अपॉइंट करने की पावर है. ये दोनों ही पावर है. जिस पर्सन की लैंड जो एनक्रोच हुई है, टुक, जिसने उसको हड़पा है जिस पॉलिटिशियन ने, ठीक है, वो पर्सन जज के पास, उसने एफआईआर वगैरह फाइल करवाई और जज के पास ये मामला जब आता है, तो जो आपको लगता है कि वो क्वालिटी जज जो है उस पर्सन के फेवर में जजमेंट देगा. अगर उस सपोज करो, इमेजिन करो कि वो पॉलिटिशियन जो है उसके पास ये पावर है कि वो जज को डिसमिस भी कर सकता है और जज को क्या कर सकता है, अपॉइंट भी कर सकता है. तो क्या वो जो जज है वो पॉलिटिशियन के अगेंस्ट में कोई भी डिसीजन देगा? अंटिल एंड अनलेस वो बहुत कुछ ज्यादा ही बोल्ड है तो बात अलग है, पर उसको हमेशा ये थ्रेट रहेगा, फियर रहेगा कि अगर मैंने पॉलिटिशियंस के अगेंस्ट में कोई भी डिसीजन दे दिया तो इट मींस कि वो क्या कर सकते हैं, वो मुझे मेरे ऑफिस से निकाल सकते हैं. ठीक है, तो फिर से वही मतलब है कि वो कोई भी दूसरा जज आएगा और फिर वो उसके फेवर में जजमेंट दे देगा, मतलब कोई नहीं है. ठीक है, तो नॉर्मली यही होगा ना कि पार्शियल, वो फेयर नहीं होगा उसका जजमेंट, राइट? तो इसलिए इंडिपेंडेंट जुडिशियरी का होना जो है वो बहुत जरूरी है. क्यों? नहीं तो हमारे पास फेयर कोई भी जजमेंट्स नहीं आएंगे. सो इन अ सोसाइटी डिस्प्यूट्स आर बाउंड टू अराइज बिटवीन इंडिविजुअल्स, बिटवीन ग्रुप्स, बिटवीन इंडिविजुअल्स, बिटवीन ग्रुप्स एंड इंडिविजुअल्स एंड गवर्नमेंट. ऑब्वियसली वी लिव इन अ सोसाइटी, डिस्प्यूट्स भी होंगे. हम घर पे भी रहते हैं, हमारे कुछ छोटे मोटे डिस्प्यूट होते रहते हैं, कभी पापा के साथ, कभी मम्मी के साथ, कभी भाई के साथ, बहन के साथ, ठीक है, होते रहते हैं छोटे मोटे. तो हम एक सोसाइटी में रह रहे हैं, तो सोसाइटी में भी क्या है, आपके ऑब्वियसली डिस्प्यूट्स होते हैं, किसी भी चीज को लेके हो सकते हैं, इंडिविजुअल्स के बीच में, ग्रुप्स के बीच में, गवर्नमेंट दो गवर्नमेंट्स के बीच में हो सकते हैं, गवर्नमेंट और इंडिविजुअल्स के बीच में हो सकते हैं, राइट? सो ऑल सच डिस्प्यूट्स मस्ट बी सेटल्ड बाय एन इंडिपेंडेंट बॉडी. ऑब्वियसली मैंने आपको एक सिचुएशन बताई कि अगर इंडिपेंडेंट बॉडी नहीं होगी तो डिसीजंस क्या नहीं होगा, फेयर नहीं लिया जाएगा, राइट? डिसीजंस जो है वो फेयर नहीं होगा. एंड ये जो हमारा हमारी जो इंडिपेंडेंट बॉडी है वो जस्टिस किस बेसिस पे करती है, रूल ऑफ लॉ के बेसिस पे करती है, प्रिंसिपल्स ऑफ रूल्स ऑफ लॉ. व्हाट डू यू मीन बाय रूल ऑफ लॉ? अंडरलाइन द स्टेटमेंट ऑन पेज नंबर 125, फोर्थ लाइन.
रूल ऑफ लॉ. इट मींस लॉ इज सुप्रीम ओवर ऑल, और यू कैन से दिस आइडिया ऑफ रूल ऑफ लॉ इंप्लाइज दैट ऑल इंडिविजुअल्स रिच एंड पुअर, मेन और वुमेन, फॉरवर्ड और बैकवर्ड क्लास, बैकवर्ड कास्ट आर सब्जेक्टेड टू द सेम लॉ. The principal role of the judiciary is to protect the rule of law and ensure supremacy of law. Okay, so what do you mean by the term rule of law? Rule of law means it means law is supreme over all. Law kya hai? Sabse superior hai. Law ke upar koi bhi nahi hai, koi bhi insaan nahi hai, chahe wo president ho, chahe wo common citizen ho, sabke liye rule kya honge? Equal honge, unko justice. उस रूल ऑफ लॉ, ये जो बॉडी है, जो प्रिंसिपल्स है रूल ऑफ लॉ के, उसके बेसिस पे ही दिया जाएगा. ठीक है, ऑल इंडिविजुअल्स, चाहे वो रिच है, पुअर है, मेन है, वुमेन है, फॉरवर्ड क्लास है, बैकवर्ड क्लास है, सबके लिए लॉज क्या है, सेम है. ऐसा नहीं है कि वो कोई बिग इंडस्ट्रियलिस्ट है तो उसके लिए लॉज अलग है, और ये एक कोई कॉमन बेगर है या फिर फार्मर है तो उनके लिए लॉज अलग हो. ऐसा नहीं होता है, सबके लिए लॉज क्या होते हैं, इक्वल होते हैं. ठीक है, एंड आवर जुडिशियरी सिस्टम, इंडिपेंडेंट जुडिशियरी सिस्टम, दे गिव डिसीजन ऑन द प्रिंसिपल्स ऑफ रूल ऑफ लॉ. रूल ऑफ लॉ के प्रिंसिपल्स पे वो डिसीजंस लेते हैं, जस्टिस करते हैं, इंश्योर करते हैं कि रूल ऑफ लॉ सबसे सुपीरियर रहे, उसकी सुप्रीमेसी बनी रहे, प्रोटेक्ट करके रखते हैं हमारे रूल्स को. ओके, हमारे लॉज को protect करके रखते हैं. So now the principal role of the judiciary is to protect rule of law and ensure supremacy of law. It safeguards rights of the individuals. Individuals के क्या rights हैं, उसको protect करके रखते हैं. Settles disputes. आपने अपनी prior classes में दो government के बीच में, तमिलनाडु और कर्नाटका government के बीच में एक case पड़ा था कि उन दोनों के बीच में कावेरी रिवर डिस्ट्रीब्यूशन को, वाटर डिस्ट्रीब्यूशन को लेके डिस्प्यूट चल रहा था कि कावेरी का पानी कौन कितना कौन यूज करेगा, शेयरिंग वाटर में डिस्प्यूट था. ठीक है, तो ये मैटर कौन सॉल्व करता है, जुडिशियरी सॉल्व करती है. इट इंश्योर्स दैट डेमोक्रेसी डज नॉट गिव वे टू इंडिविजुअल और ग्रुप डिक्टेटरशिप. We are living in a democratic country, और एक ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए कि कोई एक पर्सन जो है वो क्या कर रहा है, हमारे डेमोक्रेसी में रूल किए जा रहा है, वो अपने अकॉर्डिंग हमारी कंट्री को चला रहा है. तो या फिर कोई कुछ ग्रुप्स मिलके ही क्या कर रहे हैं, हमारी कंट्री को चला रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए. डिक्टेटरशिप नहीं बननी चाहिए. तो इस चीज का चेक कौन रखता है, जुडिशरी रखती है. ठीक है, तो ये आपके तीन इम्पोर्टेंट आप पॉइंट्स मान सकते हो कि हाउ इट प्रोटेक्ट अस, या फिर क्या क्या सेफ, क्या सेफ, इट सेफगार्ड्स राइट्स ऑफ द इंडिविजुअल, इंडिविजुअल्स के राइट्स को प्रोटेक्ट करके रखता है, सेफ रखता है, डिस्प्यूट सेटल करता है, डेमोक्रेसी, डिक्टेटरशिप नहीं आए. वी आर लिविंग इन अ डेमोक्रेटिक कंट्री, तो कोई डिक्टेटरशिप नहीं आनी चाहिए. इस चीज को भी वो बहुत अच्छी तरीके से प्रोटेक्ट करके रखता है. कौन प्रोटेक्ट करके रखता है, जुडिशियरी. सो नाउ व्हाट इज मेंट बाय एन इंडिपेंडेंट जुडिशियरी, हाउ इज दिस इंडिपेंडेंस इंश्योर्ड. नाउ इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशियरी, व्हाट डू यू मीन बाय द टर्म इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशियरी. आई ऑलरेडी टोल्ड यू देयर आर थ्री ऑर्गन्स ऑफ द गवर्नमेंट. कौन कौन सी है, लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशियरी. So now, executive and legislature should not interfere in the functioning of the judiciary. Executive or legislature? Legislature who made laws. We understand this term in a simple language. Legislature का meaning क्या होता है? जो laws को बनाता है. A law-making body. Executive who execute the laws, who implement the laws, जो laws को implement करवाता है, execute करवाता है, जैसे IPS officers, ठीक है, IAS हो गए, police हो गए, ठीक है, prime minister, ये सब आपके executives हैं. Okay, so now executive and legislature should not interfere in the functioning of the judiciary. कि जुडिशरी कैसे वर्क कर रहा है, कि वो कैसे डिसीजन ले रहा है. मैंने आपको एक सिचुएशन को इमेजिन करने बोला था. पॉलिटिशियन वो लेजिस्लेचर का पार्ट है, और वो उसने अगर किसी की लैंड को अप्रोच कर लिया है, और वहां उसके पास अगर कोई पावर है कि वो डिसमिस कर सके,
इंडिपेंडेंट जुडिशियरी नहीं है तो डिसीजन फेयर नहीं होंगे. तो यहाँ पे सबसे इंडिपेंडेंट जुडिशियरी इंडिपेंडेंट कैसे है, फ्री कैसे है? जो भी एग्जीक्यूटिव बॉडी है, जो भी आपकी लेजिस्लेचर बॉडी है, वो जुडिशियरी के वर्क में कोई इंटरफेरेंस नहीं करती है कि आप ठीक है. एक मिनिमम इंटरफेरेंस कहाँ पे रहता है, अपॉइंटमेंट के टाइम पे रहता है कि हमने जजेस, सुप्रीम कोर्ट के जजेस को, हाई कोर्ट के जजेस को हमने क्या कर दिया, हमने अपॉइंट कर दिया. बट अपॉइंट के बाद उसे डिसमिस करना, उसे रिमूव करना इतना इजी नहीं है. वी विल टॉक अबाउट इट लेटर ऑन इन दिस चैप्टर वेरी इलैबोरेटली कि रिमूव करना इतना इजी क्यों नहीं है. ठीक है, तो मेन पॉइंट क्या है, एग्जीक्यूटिव जो लॉज को बनाते मतलब इम्प्लीमेंट करवाते हैं, एग्जीक्यूट करवाते हैं, और लेजिस्लेचर जो लॉज बनाते हैं वो जुडिशियरी के वर्क में कोई भी इंटरफेरेंस नहीं करते, कोई भी इंटरफेयर नहीं करते. Other organs of the government should not interfere with its decisions. Kya decisions? Same executive or legislative? Kya dono points mein kya farak hai? Isme bola gaya hai ki jo bhi judiciary ka function hai, unko judiciary ke function mein koi bhi interference nahi honi chahiye. Executive or legislature ko interference nahi karna chahiye. Aur second mein bola hai uske decisions ko. सपोज कोई डिसीजन दिया है, ठीक है, किसी जज ने कोई डिसीजन दिया है कि इसे लाइफ टाइम जेल है, तो यहाँ पे कोई पॉलिटिशियन या एग्जीक्यूटिव या लेजिस्लेचर ये नहीं बोलेगा मैं प्राइम मिनिस्टर हूँ या मैं एमएलए हूँ या फिर मैं आईपीएस हूँ तो आप है ना इस डिसीजन को चेंज कर दो, नहीं बोल सकता ना. तो जो डिसीजन दिए उसमें इंटरफेयर नहीं करेंगे, ये नहीं बोलेंगे. अब प्राइम मिनिस्टर जाके ये नहीं बोले थे जज को कि तुम है ना इस पर्सन को फांसी की सजा दे दो, ठीक है, वो डिसीजन में इंटरफेयर नहीं करेंगे. और फर्स्ट में बोला है कि फंक्शनिंग में कि कैसे फंक्शन कर रही है, ठीक है, कि वो हमारे राइट्स को प्रोटेक्ट करके रख रही है, ठीक है, प्रोटेक्ट करके रख रही है, डिस्प्यूट्स को सेटल कर रही है, कैसे सेटल कर रही है, कब करेगी, कैसे फंक्शन करेगी, इस चीज में कोई इंटरफेरेंस नहीं. And next is judges must be able to perform their functions without fear or favor. कोई threat नहीं, कोई fear नहीं है. अगर legislature और executive का interference नहीं रहता तो judges freely क्या कर सकते हैं, without any fear they can take decisions. They can able to perform their functions very appropriately because उनके दिमाग में या उनको कोई फियर नहीं है या थ्रेट नहीं है कि अगर मैंने ये डिसीजन ले लिया तो मेरे साथ ये हो जाए, ठीक है. सो इंडिपेंडेंस ऑफ द जुडिशियरी डज नॉट इम्प्लाई आर्बिट्रेरीनेस और एब्सेंस ऑफ अकाउंटेबिलिटी. इम्पोर्टेंट है ये पॉइंट कि अब इंडिपेंडेंस है, जुडिशियरी जो है इंडिपेंडेंट बॉडी है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि जुडिशियरी जो है अपना अपनी मनमानी करेगी और अपने अकॉर्डिंग डिसीजन ले सकती है, उसको जैसा पसंद आया वैसा डिसीजन ले लिया, ऐसे बोल दे कि मेरे को इसकी शक्ल पसंद है इसको फांसी सजा दे दो, ऐसे नहीं बोल सकती है, ठीक है. इंडिपेंडेंस ऑफ द जुडिशियरी डज नॉट इम्प्लाई आर्बिट्रेरीनेस और एब्सेंस ऑफ अकाउंटेबिलिटी कि वो ये नहीं देख रही है कि हमने सही से जजमेंट दिया है कि नहीं दिया है, हमें जो मन में आया हमने जजमेंट दिया, इसका मतलब ये नहीं है. Why it is accountable to the constitution, it is accountable to the democratic traditions, it is accountable to the people of the country. Judiciary भी जो हमारा constitution है उसके अकॉर्डिंग उसके बेसिस पे चलता है, ऐसे नहीं है वो एविडेंसेस देखता है, जो भी है बोलते हैं ना एविडेंस मांगता है, सबूत मांगता है, ठीक है. देयर इज अ लेडी स्टैच्यू प्रेजेंट इन द कोर्ट रूम, लेडी स्टैच्यू रहती है जिसकी आंखें जिस जो ब्लाइंड फोल्डेड होती है, एक हाथ में स्केल्स है एक हाथ में स्पॉट है, क्यों, क्या सिंबलाइज करता है वो जो लेडी स्टैच्यू है, वो सिंबलाइज करती है कि ब्लाइंड फोल्डेड का मतलब है कि एवरीवन इज इक्वल फॉर मी, कोई भी सुपीरियर नहीं है, लॉ सबसे ज्यादा सुपीरियर है. एक हाथ में स्केल्स है वो सिंबलाइज करती है जस्टिस, ठीक है, कि मैं जस्टिस प्योर जस्टिस करती हूँ,
एंड एक हाथ में स्क्वाड है जो सिंबलाइज करती है पनिशमेंट, कि जिसने कोई भी क्राइम किया है, जिसने कानून को तोड़ा है, लॉ को तोड़ा है, ब्रेक किया है, वायलेट किया है, आई विल पनिश करती, ठीक है। तो इस चीज को वो लेडी स्टैच्यू जो है सिंबलाइज करती है। ओके, सो नाउ जुडिशियरी कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग चलती है, जो आपके डेमोक्रेटिक ट्रेडिशंस है, डेमोक्रेसी के प्रिंसिपल्स पे, आइडियोलॉजीज पे चलती है, लोगों के लिए काम करती है, ठीक है। नेक्स्ट इज हाउ कैन द इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशियरी बी प्रोवाइडेड एंड प्रोटेक्टेड। सो देयर आर नंबर ऑफ मेजर्स इन द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जिससे जो जुडिशियरी है उसको एक प्रोटेक्ट करके रखा जाता है। द लेजिस्लेचर इज नॉट इन्वॉल्व इन द प्रोसेस ऑफ अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस। यस, लेजिस्लेचर जो आपके एमपीज हैं, ये जजेस की अपॉइंटमेंट में इन्वॉल्व नहीं होते। ऐसा नहीं होता है कि मैं एमएलए बन गई हूँ तो मैं जज को अपॉइंट कर सकती हूँ, नहीं। ये जो पावर है ये लेजिस्लेचर के पास बिल्कुल भी पावर नहीं होती कि वो क्या कर सके, जजेस को अपॉइंट कर सके। पार्टी पॉलिटिक्स वुड नॉट प्ले अ रोल इन द प्रोसेस ऑफ अपॉइंटमेंट। ऐसा नहीं है कि अभी बीजेपी की गवर्नमेंट है इंडिया में तो बीजेपी को जो पसंद आए के जज उनको उन्होंने अपॉइंट कर दिया, सुप्रीम कोर्ट के जजेस, हाई कोर्ट के जजेस। द लेजिस्लेचर का इन्वॉल्वमेंट जो है ना के बराबर है। And why it is necessary or question arises, who can be appointed as judge? फिर जज को कैसे अपॉइंट किया जाता है? So a person must have experience as a lawyer and or must be well versed in law. जो person है उसको as a lawyer at least as a lawyer experience होना चाहिए, ठीक है। अगर आप Supreme Court और High Court की बात करते हैं, Supreme Court की बात करते हैं तो at least 10 years तक का उनको experience होना चाहिए High Court में lawyer का, या फिर 5 साल का court में as a judge काम किया हो High Court के judge में, उसका experience होना चाहिए। So a person must have experience as a lawyer or must be well versed in law. जो laws हैं उसको वो बहुत अच्छे तरीके से जाने, और लॉयर ऐसे लॉयर उसके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। सेकेंडली पॉलिटिकल ओपिनियंस ऑफ द पर्सन और हिज हर पॉलिटिकल लॉयलिटी शुड नॉट बी द क्राइटेरिया फॉर अपॉइंटमेंट टू जुडिशियरी। कि वो पॉलिटिकली क्या सोच रहा है, किसके फेवर में है, ये कोई क्राइटेरिया नहीं होता है इस चीज को करने के लिए जज को अपॉइंट करना, ठीक है। मेन क्या देखा जाता है, उसके पास उसका एक्सपीरियंस देखा जाता है कि उसके पास कितना एक्सपीरियंस है। सो नाउ अगर हम फीचर्स देखें, पावर्स देखें जुडिशियरी की, तो देखिए द जजेस हैव अ फिक्स्ड टेन्योर। एक फिक्स्ड टेन्योर होता है जजेस का। फिक्स्ड टेन्योर का मतलब क्या हो गया, दे होल्ड ऑफिस टिल रीचिंग द एज ऑफ रिटायरमेंट, ठीक है। रिटायरमेंट की एज मतलब 65 इयर्स तक वो क्या कर सकते हैं, उनका टेन्योर होता है। किसी जज का 6 साल भी हो सकता है, किसी जज का 2 साल भी हो सकता है, किसी का 10 साल भी होता है। कोई टेन्योर फिक्स नहीं होता है, उनका बस एक ही क्राइटेरिया है, दे कैन होल्ड द ऑफिस टिल रीचिंग द एज ऑफ टिल द एज ऑफ 65, और यू कैन से टिल द एज ऑफ रिटायरमेंट। दे हैव सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर। सिक्योरिटी भी होनी जरूरी है, फिक्स तो है ही, सिक्योरिटी भी होती है। सिक्योरिटी कैसे है, सिक्योरिटी मींस कि मतलब कि उनको रिमूव करना जो है इतना इजी नहीं हो सकता है। दे कैन फंक्शन विदाउट फियर और फेवर, क्योंकि अगर डर रहेगा तो वो फेयरली क्या है जजमेंट नहीं देंगे, उनके दिमाग में अगर डर रहेगा तो, ठीक है। तो फियरली और विदाउट फेवर, सॉरी, they have security of tenure and without fear they can make decisions. Only in exceptional cases judges may be removed. Kuch exceptional case hai koi to usme judges ko remove kar sakte hain. Till now abhi tak India mein koi bhi supreme court ka judge to nahi, abhi tak supreme court ya high court ke judge ko kya nahi kiya gaya hai, remove nahi kiya gaya hai, theek hai। cases zarur aaye the but wo fulfill nahi ho payenge, aage hum padhenge iske bare mein bhi। This ensures that they work without fear or favor, I already told you।
द कॉन्स्टिट्यूशन प्रिस्क्राइब्स अ वेरी डिफिकल्ट प्रोसीजर फॉर रिमूवल ऑफ जजेस. ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही जज को अपॉइंट कर दिया तो उसे रिमूव भी कर सकते हैं, बट जो प्रोसीजर है बहुत डिफिकल्ट है. प्रोसीजर इम्पीचमेंट का प्रोसीजर होता है ना, जैसे किसी प्रेसिडेंट को रिमूव करना है तो इम्पीचमेंट प्रोसेस लगता है. जस्ट लाइक दैट जुडिशियरी किसी जज को भी रिमूव करना है तो इम्पीचमेंट प्रोसेस बोला जाता है. प्रोसीजर जो है बहुत डिफिकल्ट है, इस प्रोसीजर की बाद में बात करेंगे. केस स्टडी आपके बुक में मेंशन है. फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट ऑफ एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर, यस ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है. फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट है. नॉर्मली जो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है उसकी जो सैलरीज जो है लेजिस्लेचर या एग्जीक्यूटिव के थ्रू जाती है, बट यहाँ पे जुडिशियरी की जो सैलरीज है वो लेजिस्लेचर या एग्जीक्यूटिव नहीं देती है. वो कहाँ से आ रही है? कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया. ठीक है, आर्टिकल 266 में मेंशन किया गया है. लिखना है तो लिख दीजिए, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया. ठीक है, इनकी सैलरी मोस्ट इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट फंड की ऑर्गेनाइजेशन है, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया. जो जजेस की सैलरी है वहां से आती है, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से आती है. सो दे आर फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट. देखो टेन्योर फिक्स है, सिक्योरिटी है टेन्योर में, उनको रिमूव करना इजी नहीं है. अगेन फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट है, बोल दिया कि हम आपको सैलरी नहीं दे रहे हैं. ठीक है, तो फाइनेंशियली भी इंडिपेंडेंट है. सो द कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड्स दैट द सैलरीज एंड अलाउंसेस ऑफ द जजेस आर नॉट सब्जेक्टेड टू द अप्रूवल ऑफ द लेजिस्लेचर. लेजिस्लेचर को अप्रूव करने की जरूरत नहीं है, एग्जीक्यूटिव को अप्रूव करने की जरूरत नहीं है. डायरेक्टली कंसोलिडेटेड फंड से आपके पास सैलरी आएगी. जजेस आर इम्यून फ्रॉम पर्सनल क्रिटिसिज्म. ठीक है, अब इस लाइन का मतलब क्या है, इम्यून फ्रॉम पर्सनल क्रिटिसिज्म? इट मींस जुडिशियरी हैज द पावर टू पेनलाइज दोज हु आर फाउंड गिल्टी ऑफ कंटेंप्ट ऑफ कोर्ट. कंटेंप्ट ऑफ कोर्ट अंडरलाइन करो. इट मींस इफ अ पर्सन डिसओबेज अ कोर्ट ऑर्डर तो आप क्या कर सकते हो, जुडिशियरी उस पर्सन को जेल भेज सकती है, वो पनिश कर सकती है. ठीक है, एक आपका केस भी हुआ था, प्रशांत भूषण का केस था, उसमें उसके डिसीजन को क्या कर दिया गया था, डिसओबे किया गया था, तो उसने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगा दिया था. कि सपोज आई एम अ जज, मैंने एक जजमेंट दे दी और किसी ने डिसओबे कर दिया, उसको माना नहीं, तो आई हैव दिस पावर कि मैं आप कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगा सकूं आप पे. मतलब मैं आप पे ये चार्ज लगाऊं कि यू आर गिल्टी ऑफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, आपने कोर्ट के ऑर्डर को डिसओबे किया है. So according to this contempt of court, I have this power to punish you. So the judiciary has the power to penalize those who are found guilty of contempt of court. Parliament cannot discuss the conduct of the judges except when the proceedings to remove a judge is being carried out. Parliament mein kya hai, parliament discuss nahi kar sakta. Kya discuss nahi kar sakta? क्या डिस्कस नहीं कर सकता कि हमें जजेस को कंडक्ट कैसे करवाना है, उन्हें अपॉइंट कैसे करना है, एक्सेप्ट अगर कोई रिमूवल प्रोसीजर चल रहा है तो उसे छोड़ के, कि किसी भी जज को रिमूव करना है हमें. ठीक है, तो उसकी उसका डिस्कशन या डिबेट पार्लियामेंट में चल सकता है, बट अपॉइंटमेंट के लिए कोई भी डिस्कशन नहीं चल सकता. ओके, सो क्लास दिस इज ऑल अबाउट टुडे. गो थ्रू दिस टॉपिक, रीड दिस टॉपिक वेरी केयरफुली. We have done till independence of judiciary. Why do we need an independent judiciary? And after that, we have done the independence of judiciary, powers and features of judiciary. Go through it, and if you face any problem, do let me know. Thank you so much.